हेलो दोस्तों, हम आज बात करेंगे सीएनरेस्ट सिरप के बारे में। हमारे सीएनरेस्ट सिरप में इसकी कॉम्बिनेशन की बात करते हैं। पैरासीटामोल, पैराफेनामिन, क्लोरोफेनामिन कॉम्बिनेशन होता है। इसकी हम बात करते हैं। पैरासीटामोल 125 mg होता है, क्लोरोफेनामिन 5 mg होता है और पैराफेनामिन 1 mg होता है। सोडियम सिक्रेट होता है 60 mg और ये बच्चे की और ये 75 ml की सिरप आती है और हर मेडिकल पे उपलब्ध मिलती है। बच्चे को खांसी हो रही हो, जुकाम हो रही हो, बच्चे के गले में इन्फेक्शन हो रहा हो, उसी चीज़ में यूज की जाती है। मैं 4 दिन के लिए बाहर गया था तो आपको वीडियो नहीं मिल पाई होगी। मेरा यूट्यूब चैनल ब्लॉक हो गया था।